मामा, आज मैं आधे दिन का नहीं पूरे दिन का रोजा रखूंगा। इतना सारा सब्र करना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बोलता पंजाब न्यूज और नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। बोलता पंजाब न्यूज के मुताबिक महकमा मौसमियात की पेशिनगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और मुतला जज़वी अब्र आलूद रहेगा। ताहम शुमाली बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बालाई और वस्ती पंजाब, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बाज़ मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्का है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, बालाई, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बारिश हुई और मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क रहा। इस दौरान सबसे ज्यादा बारिश गुजरावाला में 75, सियालकोट 43, गुजरात 32, लाहौर 22, नारोवाल 21, मंडी बहाउद्दीन 11, जेलम मरी 6, मंगला हाफिजाबाद सरगोदा 3, रावलपिंडी 2, अटक 1, मालम जबा 29, बालाकोट 17, सैयद शरीफ 16 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट राजा मंसूर अहमद, डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ, बोलता पंजाब न्यूज, मंडी बहाउद्दीन। हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है हेड एंड शोल्डर्स ने। 100% तक खुशकी मिटाए और लौटने से रोके, कंधे से बोझ हटा दे। हेड एंड शोल्डर्स।